पॉपुलर शाफ्ट वाइब्रेशन जो करती है, डाउन मारते हो उस टाइम घड़ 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 सी आवाज़ आती है। आप देखते होंगे कि इसकी जो क्रॉस वायरिंग है ये बिल्कुल ठीक है, ठीक है, दोनों साइड के क्रॉस वायरिंग बिल्कुल ठीक है, फिर भी इसमें से एक अजीब सी आवाज़ आएगी, गड़ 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 सी आवाज़ आती है। ऐसा क्यों होता है? ये जो योग है, ये इसके जो दांता होते हैं इसके अंदर में, आप देख रहे होंगे कि इसकी जो दांता है ये होता क्या है कि इसके साथ में फिटिंग रहती है इस तरह से ये अंदर की ओर चले जाती है, फिटिंग रहती है। तो इसके जो दांता है ना ये घिस जाती है और इसमें प्लास्टिक की लेमिनेशन क्यों रहती है। प्लास्टिक देखोगे आप इसके अंदर में दिख जाएगी, मैं क्लीन करके थोड़ा दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप देखोगे, ये देख रहे हो, ये जो प्लास्टिक है ये प्लास्टिक की पूरी लैमिनेशन की हुई रहती है, प्लास्टिक की लैमिनेशन की हुई रहती है योग में। और इसके दांता जो है आप देखोगे यहाँ पे इस तरह की दांता रहती है, इसके अंदर में ये फंसे रह जाती है। और जब फंसती है धीरे धीरे होता ये है कि कुछ टाइम के बाद में इसमें से एक अजीब सी आवाज़ आने लग जाएगी, कंपन सी आवाज़ आती है, गड़गड़ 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 करती है। जितने बार आप डाउन मारोगे, गियर शिफ्ट करोगे या फिर कोई बम्पर पार करोगे तो गड़गड़ गड़ सी आवाज़ आएगी। तो इसको किस तरह से सॉल्व करोगे ये मैं बता देता हूँ। एक ऑप्शन ये है कि आप इसको यहाँ से वेल्डिंग करवा के ये सेटअप चेंज कर लो, यानी ये पूरी अलग से मिलती है, आप इसे चेंज कर लो। ये दूसरी जो है, आपको अगर इसको नहीं करना है, अर्जेंट में है और प्रॉब्लम को सॉल्व भी करना है, तो इस तरह का देख रहे हो ये साइकिल की ट्यूब है, आपने देखा ही होगा, साइकिल की ट्यूब है, मैं पुराने वाला लेके आया हूँ। इसको करना क्या है ये बता देता हूँ। ये देख लो भाई, ये साइकिल की ट्यूब को लेके आके आपको इतने इस तरह का साइज का कटिंग कर ले। कटिंग करने के बाद में साइकिल के ट्यूब को इसके के ऊपर में आपको लगा लेना है। लगाने के बाद में योग को ऊपर से डाल लोगे तो होगा क्या कि जो साइकिल की ट्यूब है वो प्लास्टिक की लैमिनेशन की काम करेगी। और इसमें जो आप देख रहे हो ये घाट बनी हुई है, ये घाट में थोड़ा सा प्रॉब्लम करती है, आराम से घुस जाएगी। और इसमें से जो नॉइज़ यानी आवाज़ जो निकल रही थी वो 100% मैं बता रहा हूँ कि वो सॉल्व हो जाएगी। एमरजेंसी के लिए मैं ये नहीं बोल रहा हूँ ये परमानेंट सोल्यूशन है, एमरजेंसी के लिए कुछ टाइम के लिए आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। फिर आप अपना जो काम है, जो भी काम आप करना चाह रहे हो वो आप कर लो और आराम से टाइम निकाल के आप इसे रिप्लेस करवा दो। 100% सॉल्व हो जाएगी अगर इसे रिप्लेस करवा दोगे। लेकिन ये ट्यूब वाले जो मैं बता रहा हूँ ट्रिक, ये ट्यूब वाले ट्रिक कुछ टाइम के लिए है, कुछ टाइम के बाद में आपको रिप्लेस करना ही पड़ेगा। जो काम जल्दी से सॉल्व हो जाए तो आप इस तरह का ट्यूब अपने मैकेनिक को बोले कि इसके अंदर में, योग के अंदर में डालें और आप अपना काम कर सकते हो। तो हमारी ये छोटी सी जानकारी आप सबको कैसा लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें।